कौन सा जीव सिर कट जाने के बाद भी 1 सप्ताह तक जीवित रहता है? इसका जवाब है कॉकरोच। अगला सवाल है, कंगारू किस देश का राष्ट्रीय पशु है? इसका जवाब है ऑस्ट्रेलिया का। अगला सवाल है, वह कौन सा जीव है जिसके पास दिल नहीं होता है? इसका जवाब है जेलीफिश। अगला सवाल है, हमारा हृदय 1 साल में कितनी बार धड़कता है? इसका जवाब है 360 लाख बार। अगला सवाल है, किस पेड़ को काटने पर रोने की आवाज आती है? इसका जवाब है मैट्रिक ट्री को। वीडियो को हटाने से पहले अंगूठे वाले बटन को जरूर दबाइएगा।